Hello friends, amazing four words that can change the way you think. This is the topic for today, which is brought to you by Communication Concepts and Techniques. This is a wonderful four words, and if you really have the capacity of exploring these all four words in depth, of course I can challenge, I can guarantee that it will directly affect on your thinking process and the way you do a particular work, a particular task. Of course, we know that there are a lot many things we do in order to get ourselves successful on career front, on professional front. And if we understand the steps, the concept of AIDA, yes, this is the topic for today, the concept of AIDA. These AIDA, these are the four words. If we understand these four words in depth, of course, we are going to make an amazing presentation in whatever profession we are or whatever work we do. So let us have a talk on this in detail, on amazing four words that can change the way you think or the way you do. First of all, we'll discuss about what actually is this AIDA philosophy, this AIDA concept, and how it came into existence. Of course, this particular management model, AIDA is a management model which was introduced by St. Elmo Lewis in 1898. And the original main purpose was to optimize sales calls. Of course, he propounded the philosophy of AIDA in order to just mechanize the process of sales, more strategize it in order to have the maximum output of the sales process. He has initiated all these four steps. If these four steps are properly followed, we can ascertain that we are going to reap, you know, the ample benefits of it. Again, केवल sales ही नहीं, अगर आप देखें तो आप अपने जीवन के जो भी कुछ आप करते हैं अपने करियर फ्रंट पे, अपने एजुकेशन में, तो आप देखेंगे हम सभी कोई ना कोई चीज बेच रहे हैं. वी ऑल आर सेलिंग सम पर्टिकुलर स्किल्स, सम पर्टिकुलर पीस ऑफ इंफॉर्मेशन एंड सम पर्टिकुलर यू नो पीस ऑफ जॉब, पीस ऑफ वर्क. सो वी ऑल आर इनटू सेल्स, मोर और लेस वी ईच वन ऑफ अस इनटू सेल्स. सो इफ वी एम्प्लीफाई द मीनिंग ऑफ इट, if we extend the meaning of AIDA philosophy, if we explore it for our own benefits, of course we all are going to get benefited out of it. Otherwise, the basic philosophy came into existence in order to just boost up sales process, and this was planned in order to have a very important, very profitable interaction between the seller and the buyer. This may also be called a scientific method for designing advertising and sales process. तो अगर आपने advertisement आप ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि advertisement इस हिसाब से बनाए जाते हैं. They are very brainy pieces of clips. They are very brainy clips because in 30 seconds, in 90 seconds only, they weave a story around us. They start a story that make us emotional connect with us. We look at it, हम इसको देखते हैं, हम उसको feel करते हैं, हम कहीं ना कहीं story से correlate करते हैं, और ultimately in the last of it, the product is introduced to us in order to boost up that particular emotional gap what the advertisement has created in us. So this is the wonderful philosophy of following AIDA into advertising. Of course, एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में जब से AIDA फिलॉसफी के हिसाब से काम शुरू हुआ, तब से हमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले, और आने वाले समय में बल्कि कंटेम्प्रेरी जो एडवर्टाइजर्स हैं, दे आर गेटिंग मोर एक्सप्लोरिंग मोर द मीनिंग ऑफ AIDA, एक्सप्लोरिंग द बेनिफिट्स ऑफ AIDA एंड इम्प्लीमेंटिंग इट मोर इन ऑर्डर टू हैव बेटर बेनिफिट्स आउट ऑफ इट. अब हम बात करते हैं AIDA मॉडल की. हाउ दीज फोर वर्ड्स, व्हाट आर दीज फोर वर्ड्स, तो मैं इनको एक एक करके आपको इंट्रोड्यूस करूंगा. वेयर ए स्टैंड्स फॉर अटेंशन. अटेंशन मींस हम किसी चीज, कोई चीज ऐसी जो हमारा ध्यान आकर्षित करती है, विच कैप्चर्स आवर अटेंशन. द सेकेंड वर्ड है दैट बिलोंग्स टू आई. दिस आई टॉक्स अबाउट इंटरेस्ट. यू नो वी गेट इंटरेस्टेड इन अ पर्टिकुलर थिंग, वी गेट इंटरेस्टेड in a particular product, we get interested in a particular activity, we get interested in a particular philosophy, we get interested into a particular
product, like it could be a watch, it could be a mobile phone, it could be a laptop, it could be a jeans, it could be, you know, a branded t-shirt, it could be a model of a car, it could be a model of a bike. So of course these things keep capturing our attention, because the moment we are exposed to these products, these keep capturing our attention, and our attention gets further converted into interest. सबसे पहले तो हम इन चीज़ों को अपने आसपास देखते हैं और फिर उसके बाद हम उसमें और ज़्यादा इंटरेस्ट लेना शुरू करते हैं. सो दिस इज़ द सेकेंड स्टेज ऑफ AIDA. थर्ड है कि जब हमने अपने चारों तरफ ये सारी चीज़ें देखी, द मोमेंट वी सी ऑल दीज प्रोडक्ट्स अराउंड अस, वी डेवलप अ डिज़ायर इन अवर हार्ट टू ओन दीज प्रोडक्ट, टू ओन दीज आइटम्स. और वहीं पर यह AIDA फिलोसफी की शुरुआत होती है. सबसे पहले किसी प्रोडक्ट ने हमारा ध्यान खींचा, दैट अट्रैक्टेड आवर अटेंशन, दैट कैप्चर्ड आवर अटेंशन. जैसे ही हमने उसको देखा, हम उसमें और इंटरेस्ट लेना धीरे धीरे शुरू करते हैं. ठीक है, द अटेंशन हैज़ गॉट कन्वर्टेड इन द सेकेंड लेवल इनटू इंटरेस्ट. दैट अटेंशन हैज़ गॉट कन्वर्टेड इनटू इंटरेस्ट. थर्ड स्टेज क्या आती है कि हम उस इंटरेस्ट जो हमने उसमें लिया है, उससे हमारे अंदर एक डिज़ायर डेवलप होने लगती है कि धीरे धीरे हम उस चीज़ को खरीदना चाहते हैं, उसको हम यूज़ करना चाहते हैं. इवन आपने देखा होगा कि जो टीनेजर्स हैं, वो अपने फ्रेंड से नई बाइक मांग के थोड़ी देर चला के देखते हैं. सो दे डेवलप अ डिज़ायर टू ओन इट. पता पड़ता है हमारे किसी फ्रेंड ने कोई मोबाइल खरीदा है, तो हम उसका मोबाइल लेते हैं. वी प्ले ऑन इट इन ऑर्डर टू सी व्हाट आर द लेटेस्ट फीचर्स इंट्रोड्यूस्ड इन दिस मोबाइल मॉडल. सो इस तरीके से हम उस धीरे धीरे उस डिज़ायर की तरफ बढ़ते हैं, जिससे हम किसी प्रोडक्ट को ओन कर सकें. एंड द फोर्थ एंड द लास्ट स्टेज इज टेकिंग एक्शन. अगर मैं इसको आप एक को एक एग्जाम्पल के जरिए समझाना चाहूँ, सपोज इफ यू वॉन्ट टू परचेज अ वॉच. ओके, you are feeling like that you want to purchase a watch. It's been a long time, you don't have a good watch, old watch is not properly working, and you know, it is not giving good service, and now you want to have it. So suppose if you are passing through a market, of course you get in front of a watch house, you get into the watch house, you talk to the seller. Of course, what does a seller, you know, do here? He just identifies your interest. Of course, आप घड़ी की दुकान पर खड़े हैं, तो आपको मतलब घड़ी में आपको घड़ी ने आपका ध्यान आकर्षित किया. You are looking for a good watch. So he'll just introduce few good models to you, and he'll just try to find out, try to gauge your interest. और जैसे ही उसने आपका इंटरेस्ट देखा कि इसका आपका इंटरेस्ट किस में है, ऑफ कोर्स कोई एक पर्टिकुलर वॉच होगी जिसमें आप यू गेट मोर डिजायरस इन ऑर्डर टू ओन टू इट. देन ही स्टार्ट टॉकिंग अबाउट टेकिंग एक्शन, कि आप क्या एक्शन लें कि आप उससे उस प्रोडक्ट को अपना बना सकते हैं. यू कैन परचेज दैट प्रोडक्ट. सो देर आर सर्टेन थिंग्स, इफ सपोज इफ यू आर नॉट हैविंग दैट फाइनेंशियल कैपेसिटी टू परचेज दैट प्रोडक्ट इमीजिएटली, देर आर वेरी काइंड ऑफ यू नो वायर्स एंड पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल, द EMI ऑप्शन अवेलेबल. And of course, the seller introduces these kind of options to you so that he helps you in order to take a particular action of owning the product. Of course, if you are owning out of it, if you are owning a particular product, it is just, you know, wheeling properly the entire business transaction. So he is making you more interested in it. Of course, the kind of shop that one has opened attracted your attention. You got into the shop because you got interest in it. You saw few models of the watch and you got desirous of owning one particular watch. And of course, you are knowing about what actions you are supposed to take in order to own that product. आप क्या करें कि जिससे वो घड़ी आप खरीद सकें. तो इसके लिए आप उससे पूछते हैं, पेमेंट ऑप्शंस का पूछते हैं. अभी आपको कैश चाहिए कि आपको जो है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट होगा. अगर आप EMI पे लेना चाहते हैं तो उसका क्या है. एंड इफ़ यू जस्ट परचेज द सेम थिंग थ्रू यू नो वेब स्टोर्स, वॉट आर द प्रोसेस ऑफ इट. सो यू जस्ट कीप इंक्वायरिंग ऑल दोज थिंग्स इन बिकॉज यू आर डिसाइडिंग टू टेक अ पर्टिकुलर एक्शन इन ऑर्डर टू ओन दैट मॉडल. तो ये तो अभी मैंने आपको एक बिजनेस मॉडल समझाया है. अभी ये आपके बाकी सारे एरियाज में, एज अ स्टूडेंट यू हैव गॉट मल्टीपल एरियाज वेयर यू वर्क, वेयर यू ऑपरेट. एज अ प्रोफेशनल यू हैव गॉट मल्टीपल एरियाज वेयर यू ऑपरेट. हाउ इट इज अप्लाइड इन अदर एरियाज ऑफ लाइफ ऑल्सो, नॉट ओनली पर्टिकुलर मेकिंग क्रिएटिंग एन एडवर्टाइजमेंट, नॉट ओनली पर्टिकुलर अ सेल्स मॉडल गेटिंग इन टू द शॉप एंड यू नो परचेजिंग वन पर्टिकुलर प्रोडक्ट. सो लेट अस गो अहेड ऑफ इट. इधर हम देखेंगे कि दिस इज अ रिवर्स पिरामिड. What we understand out of reverse pyramid, of course,
बहुत सारी चीज़ें हमारा ध्यान आकर्षित करती हैं. देर आर वेरियस थिंग्स दैट कैप्चर्स आवर अटेंशन. बट वेन वी देर आर वेन यू जस्ट गेट इन टू द सेकेंड स्टेज ऑफ कोर्स, जितनी चीज़ें हमारा ध्यान आकर्षित करती हैं उन सारी चीज़ों में हम इंटरेस्टेड नहीं होते हैं. दैट इज़ वाई इट इज़ रिड्यूस्ड, इट इज़ रिवर्स पिरामिड. सो ऑफकोर्स द विंडो गेट्स लिटिल बिट डिक्रीज्ड फ्रॉम अटेंशन वेन यू गेट इन टू द सेकेंड स्टेज ऑफ इंटरेस्ट. इट गेट्स फर्दर डिक्रीज्ड वेन यू गेट डिजायरस इन ऑर्डर टू हैव वन पर्टिकुलर प्रोडक्ट. ऑफकोर्स आपका इंटरेस्ट एरिया वाइडर हो सकता है, लेकिन पूरे इंटरेस्ट की चीज़ें आप नहीं खरीद सकते. तो आप डिजायरस उसी चीज़ को लेकर के होते हैं जिसको आप एक्चुअली यू वॉन्ट टू ओन इट, यू वॉन्ट टू परचेज इट, यू वॉन्ट टू हैव इट, यू वॉन्ट टू यूज इट. एंड इन द लास्ट देर इज वन और टू और थ्री वेज अवेलेबल दैट कैन बी कॉल्ड अ सुटेबल एक्शन फ्रॉम द बायर साइड और द कस्टमर साइड थ्रू विच यू कैन बाय दैट प्रोडक्ट. So this is the reverse pyramid where attention is always wider, gets little bit decreased when you get into the second stage, that is interest. It gets little bit more decreased when you get into third stage of getting desirous of something, and it has got few steps of action that you can take in order to own that product. अच्छा अब देखिए, ये आपने मेरे हिसाब से ये मॉडल अच्छे से आपने समझ लिया है कि एक्चुअली ये AIDA मॉडल है क्या, एंड दीज फोर आर वंडरफुल वर्ड्स दैट कैन चेंज आवर एंटायर फिलॉसफी. तो जो चीज़ें हमसे बिजनेस हाउस करवाता है, हम मॉल के अंदर जाते हैं तो मॉल की एक पूरी एक सेटिंग होती है, उसका एक फ्लोर मैनेजमेंट होता है, हमें सबसे पहले क्या चीज़ दिखेगी, वी डोंट डिसाइड इट. एक्चुअली दिस मॉल ओनर्स और फ्लोर मैनेजर्स आर डिसाइडिंग. देर इज़ अ बिगर माइंड वर्किंग बिहाइंड इट दैट वॉट दे आर इंटेंडिंग अस टू सी. वी आर नॉट फ्री टू जस्ट सी whatever we want to see. Actually, the moment you get in, what comes first, you are bound to see to that. So this entire thing is getting managed around us, and this is running on the AIDA philosophy. How it could be for our extended benefits, of course, I have got a list of it in writing skills. Of course, you write number of letters, you write number of, business reports, proposals, and you write answer sheets, number of answer sheets you write during, you stay in school, during your stay in college, you prepare projects, you write assignments, writing skills. Of course, if you just apply this AIDA philosophy into it, your writing should capture the attention of your teacher. And if he is reading the first paragraph, the first few lines of it, it should have the capability of converting the teacher's attention into interest. So it gets more interested in order to read the full length script that you have written and that you have given to him. Third, he should get more desirous about what are your, claims, what are your philosophies, what are your statements, and ultimately you are forcing him to just take an action of giving you good marks or getting your write-up approved or accepting your write-up or accepting your claims or accepting the discussions that you have made into the paper. So this is diversely related with our lot many professions around us. Like persuasion, आप पर्स्यू कर सकते हैं अगर आप AIDA philosophy को फॉलो करते हैं. Resume writing, again, a work of creation. Of course, it is not less than an advertisement. This is the kind of, advertisement that you are preparing for yourself. उस resume में शुरू से लेकर आखिरी तक आप जो भी कुछ लिख रहे हैं, of course, you are advertising a particular product called you yourself. तो आप एक प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट लिख रहे हैं कि आपके अंदर क्या क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या आपका कंपोनेंट्स हैं, क्या क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या क्या सर्टिफिकेशंस हैं, क्या ट्रेनिंग्स आपने ली हैं, और आप किस तरह के काम करते आए हैं, किस तरह के प्रोजेक्ट्स आपने हैंडल किए हैं. तो अगर आप उसको AIDA के हिसाब से दिमाग में रख के लिखेंगे तो ऑफकोर्स इट इज़ गोइंग टू बी वेरी इंपैक्टफुल एज कम्पेयर टू जस्ट राइटिंग इट इन प्लेन एंड राइटिंग इट हरीडली. तो हमेशा जब भी आप कुछ लिखें तो अपना एक AIDA फिलॉसफी दिमाग में रखिएगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ आवर फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, फर्स्ट ड्यूटी टू कैप्चर द अटेंशन ऑफ द रीडर. सेकेंड इज प्रोफेशन, परसुएशन, रेज्यूमे, कवर लेटर. अगेन इट्स रिलेटेड डायरेक्टली रिलेटेड विद अवर जॉब, बिकॉज यू सी मोस्ट ऑफ अस नीड जॉब, वी वॉन्ट टू चेंज अवर जॉब, वी वॉन्ट टू गेट इन टू बेटर जॉब एट अ हायर सैलरी इन अ बेटर ब्रांड. ऑफकोर्स वी नीड दिस रेज्यूमे एंड कवर लेटर एवरी टाइम. सो राइटिंग कवर लेटर ऑफकोर्स अ ग्रेट कोर्स ऑफ गिविंग एन अपॉर्चुनिटी in the open market, and if we are following this AIDA philosophy in creating a cover letter, of course the chances are fair, chances are bright that we get more chances in life.
द प्रेजेंटेशन जब आप देते हैं तो ऑफ कोर्स यू शुड स्टार्ट विद आइडा फिलॉसफी. सबसे पहले क्या करना होता है, हमें अपने जो हमारे ऑडियंस है उसका अटेंशन कैप्चर करना होता है, ठीक है. उसके बाद हम उनको और इंटरेस्ट मिले उनको हमारे हमारे टॉक में, हमारे इंफॉर्मेशन में, वी हैव टू जस्ट कन्वर्ट दिस इन दिस सेकेंड स्टेज. थर्ड, दे शुड गेट मोर डिजायरस, दे मे आस्क क्वेश्चंस, एंड द फोर्थ इज एक्शन ऑफ यू नो गिविंग गुड फीडबैक अबाउट यू. सोशल बिहेवियर में आप देखिए, अगर आप अपनी लाइफ स्टाइल एक आइडा के हिसाब से मेंटेन करते हैं, हाउ यू आर कैप्चरिंग द अटेंशन ऑफ पीपल अराउंड यू, हाउ दे आर गेटिंग मोर इंटरेस्टेड इन यू, इन मेकिंग फ्रेंडशिप विद यू, इन कॉलिंग यू, इनवाइटिंग यू इन पार्टीज, इन मेकिंग गुड रिलेशंस विद यू, दे बिलीव यू, दे हैव फेथ ऑन यू, दे हैव रिलायंस ऑन यू. प्रपोजल्स ऑफ कोर्स, हम प्रपोजल, एक रिक्वेस्ट है हमारा कि हम प्रपोज करते हैं कि ये अगर एक्सेप्ट हो जाएगा, सो वी प्रिपेयर दिस ए लॉन्ग डॉक्यूमेंटेशन, वी प्रिपेयर अ प्रपोजल, वी सेंड इट टू अवर हायर अप्स, दे गो थ्रू द प्रपोजल, इफ दे फाइंड इट यूजफुल ऑफ कोर्स दे मे अप्रूव इट, बिकॉज इट इज डायरेक्टली लिंक्ड विद द काइंड ऑफ फाइनेंशियल यू नो इन्वेस्टमेंट्स इन इट. तो जब आप प्रपोजल लिखते हैं तो प्रपोजल लिखते टाइम भी आपको आइडा फिलॉसफी हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि हमारा जो प्रपोजल है ये हमारे जो बॉसेस हैं, जो हमारी अप्रूविंग अथॉरिटीज़ हैं, उनका अटेंशन कैप्चर करे. दे शुड गेट इंटरेस्टेड इन माय प्रपोजल, दे शुड गेट डिजायरस टू आस्क क्वेश्चन अबाउट व्हाट आई एम प्लानिंग टू डू एंड व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ इट. So if I get more opportunity of explaining this, you know, quality of this project, and the last, they take action of approving it so that I could comfortably do it. And the last is, you know, report and many more things. If you see, if you just explore the meaning of these four words, you'll find that these four words are highly miraculous. एक जादू इफ चार शब्द हैं ये, जो आपके जीवन में पूरे सोचने की प्रोसेस आपकी चेंज कर सकते हैं कि आप जो भी कुछ करें एक बार आप देख लें कि आपने आइडा के जो फोर वर्ड्स हैं आप उस हिसाब से कर रहे हैं कि वो उसमें कहीं डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा है, कहीं आइडा की जो लाइन है, जो लीनियर थॉट है हमारा आइडा का, सबसे पहले अटेंशन, फिर इंटरेस्ट, फिर डिज़ायर, फिर एक्शन, ये चारों चीज़ें आपस में डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए. हमें एक लीनियर फिलॉसफी रखनी है, एक लीनियर अप्रोच रखना है और लीनियर एक्सेस रखना है इन चारों पॉइंट्स पे. अब आइडा को हम थोड़ा सा और डिस्क्राइब करके आगे देखेंगे कि वॉट इज आइडा. आइडा मीन्स गेटिंग अटेंशन. फर्स्ट इज वी शुड ट्राई टू गेट अटेंशन. हाउ वी कैन गेट अटेंशन, सो आई हैव गिवन यू सर्टेन पॉइंट्स. इफ यू फॉलो दीज यू विल श्योरली गेट अटेंशन ऑफ द पीपल अराउंड यू, द बॉसेज अराउंड यू, द कुलीग्स अराउंड यू, द फ्रेंड्स अराउंड यू, द अप्रूविंग अथॉरिटीज अराउंड यू, द टीचर्स अराउंड यू, your class fellows, your peer group. So first of all, you should talk about the benefits of others, personal appeals, कि उसमें एक personal touch होना चाहिए, कि आपकी appealing थोड़ी सी different होनी चाहिए. Common ground, what is a common ground, how I am correlating with this offer, how I am correlating with this presentation, you have to ensure it. आपको ये ensure करना पड़ेगा कि आप जो दूसरे के सामने दे रहे हैं इसमें सामने वाला का क्या correlation, how he is correlating, how he is connecting with it. Then product samples, अगर किसी को देखना हो तो what kind of product samples you can show, what kind of benefits you can reckon over there, inside information, अंदर की क्या क्या बारीक बातें आप बता सकते हैं. आपने देखा होगा जब कोई चीज़ आप डिस्क्राइब करते हैं तो आप जितना इन डेप्थ उसको जाके समझाते हैं उतना ही आपको ऑडियंस सेटिस्फाइड लगती है. प्रॉब्लम सॉल्यूशंस, ऑफ कोर्स प्रॉब्लम सॉल्यूशंस हमारा हमेशा से अटेंशन अट्रैक्ट करती हैं. जब भी हम किसी कोई चीज़ की शुरुआत करें हमेशा कोई प्रॉब्लम लें उसके सॉल्यूशन से शुरू करें. अगर हमने एक सॉल्यूशन अच्छे से दिया है तो आगे आने वाली प्रॉब्लम के लिए लोग सीरियस होंगे, हमारी ऑडियंस सीरियस होगी, हमारे रीडर्स जो रीडर्स हैं वो भी सीरियस होंगे, हमारे लिसनर्स सीरियस होंगे, हमारे रीडर्स सीरियस होंगे, लोग हमारे हमारी बातों को ध्यान से सुनेंगे. एंड द फोर्थ इज promises, of course, promises, you know, of are of great value. If you have the ability of making promises, so it immediately attracts attention. अभी मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको वो promises पूरी करनी है कि नहीं, मैं सिर्फ promises करने की बात कर रहा हूँ in order to attract attention. So first stage, you can make promises, you can reckon benefits, you can, you know, give personal appeals. अब हम जाते हैं सेकेंड स्टेज की तरफ, दैट इज़ बिल्डिंग इंटरेस्ट. हाउ वुड यू डेवलप इंटरेस्ट. ठीक है भैया, बहुत अच्छा लगा, मैंने सुना, अटेंशन आपने कैप्चर कर लिया, मेरा ध्यान गया. आपने देखा होगा जब आप बुक काउंटर पे खड़े होकर दो तीन ऑथर्स की बुक खरीदते हैं तो आप सबसे पहले तो आप फोर बुक्स को आपने खोल करके देखा, बट एवरी बुक इज़ नॉट गोइंग टू बिल्ड इंटरेस्ट. दिस इज ओनली वन ऑथर, वन राइटर, वन यू नो इंडेक्स पेज, दैट इज वन कॉन्टेंट पेज दैट इज मेकिंग यू मोर इंटरेस्टेड इन इट. रेस्ट थ्री यू कीप असाइड.
And one, you start turning the pages of it. It means you are getting more interested into the book, and you are getting more interested into the write-up. So supporting the promises, ठीक है? वो promise जो आपने बनाए, जो आपने attention जिस base पे आपने attract किया है, how you are supporting, what are the supporting elements of it? Stressing key points, what would be the major strategies of doing it? What were four things that I want to do in this proposal? What are the that three main things that could be the output of this proposal, of this service? Introducing benefits. अब हम यहाँ पे benefits जो हमने वहाँ पे introduce किए थे, उनका हम थोड़ा सा detail में introduction देंगे कि एक benefit ये होगा, इससे ये होगा. Then increasing desires, of course. अगर interest properly implant हुआ है, तो that will get rooted further, get flourished further into desire. And how it can be more desirous? Focus on audience. Okay, if you are focusing on audience, if you are serious about audience, if you are very serious about audience's needs and wants, of course, this could be increasing desire into the heart of your audience. And everybody is audience, I tell you. You know, all these, you know, customers, consumers, subscribers, these all are audience group. Emphasizing benefits. Now you will re-emphasize the benefits. कि ये benefit आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप इस चीज़ को avail करते हैं तो. And supporting claims. कि हमारे ये claims हैं, उनको ऐसे fulfill करेंगे. Last आता है action लेने का. Of course, ये सबसे important point होता है कि अभी तक जो भी आपने एक rapport develop किया है, एक philosophy develop की है, एक stages clear की हैं कि लोगों को एक चीज़ introduce की है, अब उसका ultimately action क्या होना चाहिए? Sense of urgency. आपको ये बताना चाहिए कि इसकी एक time limit है. अगर इस time तक आप इसको avail नहीं करेंगे, तो ऑफ कोर्स यू आर नॉट गोइंग टू रीप द बेनिफिट्स ऑफ इट. ऑफ कोर्स टाइम इज ऑलवेज एन इंपॉर्टेंट एलिमेंट इन यू नो इन रीपिंग द बेनिफिट्स ऑफ एनीथिंग अक्रॉस द वर्ल्ड. सो सेंस ऑफ अर्जेंसी यू हैव टू क्रिएट. प्रोफेशनलिज्म ऑफ कोर्स यू नीड टू मेक यू नो एक्सेस इन प्रोफेशनल वे बिकॉज यू मोस्ट ऑफ द टाइम यू डील विद प्रोफेशनल्स. सो योर अप्रोच, योर एक्सेस, योर स्टेटमेंट, योर डायलॉग्स, योर क्लेम्स हैज़ टू बी प्रोफेशनल इन नेचर. And the last is positive impression. Of course, your entire package of AIDA philosophy should leave a very strong, very positive impression into the mind of your audience, into the mind of your buyer, into the mind of your listener. So this is AIDA philosophy, and मुझे ये लगा कि भाई आप लोगों को ये बताना चाहिए कि AIDA philosophy सिर्फ एक management का concept नहीं है. AIDA philosophy सिर्फ advertisement creation का tool नहीं है, एक model नहीं है. AIDA philosophy हम जो भी कुछ करते हैं in terms of writing as a student, of course, we all want to have good marks and my write-ups can ensure it. We want to have job, my AIDA philosophy into resume can win it for me. So whatever we create, whatever we do, if we keep these four magical words in mind, we are going to make wonder out of it. So remember always, whenever you do anything, remember AIDA and do accordingly. Thank you very much for listening to me, for watching to me. And this was a presentation by Communication Concepts and Techniques. If you have liked it, you are requested to please subscribe. Thank you very much.